अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हसन भाई क्या हाल चाल है? खैरियत है सर? ठीक है, तबीयत मिजाज? अच्छा सर, ये सबसे पहले वाला जो है ये ऑफिस है, साथ स्टोर रूम है, साथ में आगे फिर लेबर का रूम, फिर ये चारे वगैरह के लिए सही है, और ये साथ में पानी वगैरह का सिस्टम रखा हुआ है फसलों के लिए और फार्म के लिए भी अगर ज़रूरत पड़ेगा। अच्छा, तो इस साइड पे सर हम लोगों ने ये भूसा रखा हुआ है चने का, ये लिया था बकरियों के लिए, ये रखा हुआ है। और साथ इधर हम लोग अभी कल से सैलेज जो है वो स्टोर करने लगे इस जगह पे। सैलेज जो है वो बड़े जानवर भी कुछ हैं प्रोग्राम उनका रखने का, उनके लिए। तो इधर से ये जो है बाहर की जगह है, ओपन एरिया है। इस साइड में जो है वो फीमेल्स होती हैं और इस जगह पे मेल्स होती हैं, क्योंकि इसकी अभी मैनेजमेंट जो है मैं अभी दोबारा से स्टार्ट कर रहा हूँ। जो भी इसका है ये अपना तार वगैरह, ये इसका फेंसिंग वगैरह जो भी है वो दोबारा अभी स्टार्ट करने लगा हूँ एक प्रोफेशनल तरीके से, क्योंकि पहले लगा के गए थे तो वो बंदे थे, उनको मालूम वगैरह कुछ नहीं था। तो ये बस बिल्कुल ही, और ये जो जगह है ये ओपन एरिया, ये बकरों के लिए रखा हुआ है। और मैं अभी अंदर जाके आपको थोड़ा दिखाता हूँ। अच्छा हसन भाई, कल मैंने जो आपको एक पिक्चर भेजी थी एक फीमेल की, तो ये अभी खड़ी है, ये है वो। क्योंकि जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, ये बताया था इसने भी बच्चे जो हैं वो टाइम से पहले दे दिए थे, उसके बाद इसकी ये कंडीशन हो गई है। अभी हम लोगों ने इनको बाहर निकाला हुआ था, बाहर मैं आपको दिखाता हूँ। ये जंतर वगैरह है इसमें, ये सारा जंतर है। तो सुबह भी तकरीबन 2 घंटे 3 घंटे 1.5 घंटा इनको जंतर में बाहर ओपन छोड़ा जाता है, और उसके बाद सेकंड टाइम इनको जो है ज्वार भी काट के उतर कर वो भी इनको डाली जाती है। ये बाकी कुछ फीमेल्स हैं। अभी एक तकरीबन हो गया, घंटा हो गया, तो इनको दोबारा वापस फार्म के लिए आए आदमी। पहले तो इनकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब थी। ये थी एक, इसने भी बच्चे जो थे वो 3 बच्चे दिए थे माशाल्लाह से, और तीनों बच्चे तकरीबन 1-2 दिन जिंदा रहे थे और फिर वो मर गए थे। और इसका भी दूध वगैरह का इशू था, दूध बिल्कुल नहीं उतारा था इसने। ये अभी ये भी कमज़ोर है काफ़ी ज़्यादा। ये इधर फीमेल्स हैं और इसमें 2-3 जो है वो मेल घुस गए हैं ये। और ये हमारा ब्रीडर है माशाल्लाह से, इसकी तो सेहत से सारा कुछ ठीक है। असल में ब्रीडर इसलिए ज़्यादा इधर घुसे हुए हैं क्योंकि ये हम लोगों ने जो फेंसिंग लगाई हुई थी पुरानी वाली, ये आपको नज़र आ रही है, तो ये ऊपर से इसको क्रॉस कर जाते हैं। तो इसीलिए मैं अभी सोच रहा था 1-2 दिन के अंदर इसकी पूरी फेंसिंग वगैरह जो है वो हम लोग चेंज करने वाले हैं, ताकि ये इशू जो है ये ख़त्म हो जाए। और नीचे से तो ये बिल्कुल कच्चा है, जैसा आप देख रहे हैं, मट्टी है, रेत वगैरह डाली हुई है। और दूसरी तरफ से ये मेल जानवर जो है ये हम लोगों ने परचेज किए थे अपना कुर्बानी के लिए, सेल आउट करने के लिए, लेकिन मेरे हिसाब से तो बस थोड़ी ग्रोथ की है, इतनी ज़्यादा ग्रोथ नहीं की जिस तरह माशाल्लाह इनको खिलाया पिलाया जा रहा था, ये जो भी था। लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह कोई इशू नहीं। नया सारा सिस्टम, जैसा कि आपने भी बोला है कि 1-2 साल तो लग जाएंगे आप लोगों को समझते समझते, वही बात है। जैसे ये एक जानवर है बहुत कमज़ोर है, ये देख रहे हैं आप,
बाकी कुछ हैं वो माशाल्लाह से ठीक हैं। तो अभी ये 2-3 दिन से ये जो है गर्मी बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा, मतलब वो बकरियों को छेड़ना ये बहुत मुश्किल कर रहे हैं। तो अभी हम लोग आज सोच रहे थे इनको सरसों का तेल वगैरह देने के लिए, तो प्लीज़ उसके लिए भी मुझे थोड़ा गाइड कर दीजिएगा कि इनको कितना देना चाहिए। ये भी थोड़ा टाइम से ही 2 दांत हुए हैं, थोड़े टाइम से ही, तकरीबन कोई 15 दिन से, 20 दिन से, 1 महीने से ये 2 दांत होते जा रहे हैं अभी। और वेट के हिसाब से ये 25 के राउंड अबाउट होंगे, 20 से 25 इसके राउंड अबाउट होंगे, जो मेरा एक एस्टिमेटेड है। मे भी इससे कम हो, कुछ इससे ज़्यादा हो जाए। ये और दूसरी जगह पे ये हम लोगों ने भूसा स्टोर किया हुआ है, क्योंकि मैं यहाँ पे थोड़ा कट्टों का जो है वो भी सिस्टम चलाना चाह रहा था, तो उसके लिए भूसा वगैरह भी स्टार्ट किया। और यही टोटल है। और ऊपर से ये फार्म की ये कंडीशन है, उन्होंने गार्डर किया और ऊपर से जो तिनके हैं जिसको पत्तल बोलते हैं आम लैंग्वेज, वो डाली हुई है हम लोगों ने। और फार्म को ये है ओपन छोड़ने के लिए तकरीबन 1 मीटर के राउंड अबाउट जो है वो हम लोगों ने ये जगह छोड़ी हुई है हवा के क्रॉस होने के लिए, ये पूरी। लेकिन अभी हवा का जो है वो इशू आ रहा है, क्योंकि इस साइड से हवा इंटर होती है और इस साइड से हवा जो है वो एग्जिट करती है। लेकिन मैं इधर था नहीं, अबू लोग थे और वर्कर थे, उन लोगों ने इस साइड में ये भूसा वगैरह सारा डाल दिया। तो अभी हवा का बहुत इशू है, हवा जो है वो क्रॉस नहीं होती। एटलीस्ट 10-11 बजे के बाद जब थोड़ी हवा चलना कम हो जाती है तो उस टाइम तो बिल्कुल ही हवा का क्रॉस या मुश्किल है। तो अभी मैं सोच रहा हूँ, बल्कि कल मैं गया भी था पंखे वगैरह परचेज करके ऊपर पंखे लगाने के लिए। ठीक है सर, यही है टोटल। वीडियो भी काफ़ी लंबी हो गई है सर, तो इंशाल्लाह ताला आपसे मुफीद मशवरे दरकार हैं हमें। ओके, जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती दे। बाकी जो मैंने आपको इनकी ग़िज़ा वगैरह है वो बता दिया। सुबह भी तकरीबन 1.5-2 घंटे, शाम को भी 1.5-2 घंटे हम लोग इनको जंतर में छोड़ते हैं। और बाकी इनको जवार जो है वो हम काट के खिला रहे हैं कुतर कर। और बकरों को शाम टाइम में हम लोग जो है वो खल और मक्की उसका थोड़ा बना हुआ है मिक्सचर, वो हम लोग डाल रहे हैं शाम को। ओके सर, जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, अल्लाह ताला आपके कारोबार में तरक्की दे, आमीन इलाही।